नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त योगेश चौहान आनंद से गुजरात गुजरात डिवीजन प्रेसिडेंट ह्यूमन राइट्स काउंसिलिंग ऑफ इंडिया। मैं आ रहा हूँ मुंबई 12 जनवरी 2026। मुंबई जेसीसी क्लब में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अवार्ड फंक्शन रखा गया हुआ है। वो अवार्ड फंक्शन अटेंड करने के लिए वेरी एक्साइटेड हूँ। तो मिलते हैं 12 जनवरी 2026।